अस्सलामुअलैकुम आल फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे, ठीक ठाक होंगे। अगर आप खुश नहीं भी हैं तो हमारी दुआ है अल्लाह पाक से, अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे। आपको पता है ब्रो, पीछे मैं 3-4 दिन से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा, जिसका मेन रीज़न यही था कि मैं थोड़ा बिज़ी था, इस वजह से वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। तो अब इंशाल्लाह डेली वीडियो अपलोड होंगी। और अब तो टूर्नामेंट स्टार्ट करवा दी है। पीछे टूर्नामेंट करवाया था वो M24 का था, लेकिन इस बार काफ़ी फ्रेंड्स ने कहा था कि M416 का टूर्नामेंट करवाएं, तो हमने उनकी फरमाइश पे M416 का टूर्नामेंट स्टार्ट करवाया। तो ये हमारे टूर्नामेंट का फर्स्ट मैच है। मैच स्टार्ट होने से पहले हम आपको टीममेट्स की केडी दिखा देते हैं और प्रोफाइल भी देख लेते हैं हम। ये देख सकते हैं आप, माशाल्लाह से 4 की केडी है। केडीज देखने के बाद हम मैच स्टार्ट करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये मैच अच्छा लगेगा इंशाल्लाह ब्रो। अब इसी तरह टूर्नामेंट वगैरह होते रहेंगे। तो ये इस टूर्नामेंट मुकम्मल होने के बाद इंशाल्लाह तकरीबन 6 दिन के बाद दोबारा दूसरा टूर्नामेंट स्टार्ट होगा। अगर कोई भी फ्रेंड्स हिस्सा लेना चाहे तो मोस्ट वेलकम। मैं आपको आईडी पासवर्ड दे दूंगा, मैच के एंड पे आपको आईडी पासवर्ड बता दूंगा। आप मुझे रिक्वेस्ट भेज दें, इंशाल्लाह नेक्स्ट टूर्नामेंट में आपको ऐड कर लेंगे। तो मैच स्टार्ट हो गया है, तो देखते हैं क्या सीन होता है, कौन जीतता है। काफ़ी समझदारी से खेल रहे हैं, थोड़ा कैंप करके खेल रहे हैं। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। आशिर की टीम ने सबसे पहला किल किया। काफ़ी अच्छे प्लेयर है माशाल्लाह से ये आशिर, और काफ़ी समझदारी से खेलते हैं, सोच समझ के खेलते हैं। अगर ये थोड़ा सा और आगे चले जाते तो दूसरे टीममेट भी 1 HP था, उनको भी इजीली मार सकते थे। मैसेज व्हाट्सएप पे यार, एक तो नोटिफिकेशन मैंने ऑफ करना मुझे भूल गया, तो इस वजह से मैसेज आ रहे हैं, काइंडली सॉरी। दोनों को ही ले गए माशाल्लाह से, काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं और काफ़ी मूड में लग रहे हैं। बहुत ही हैवी कैंपिंग कर रहे हैं, दोनों टीमें कैंपिंग कर रही हैं, इधर उधर हो ही जा रहे हैं लेकिन आगे नहीं जा रहे, समझदारी से काम ले रहे हैं। मेरे हिसाब से तो बहुत ही ज़्यादा कैंपिंग चल रही है TDM में इस दफ़ा। M4 में तो कैंपिंग नहीं होनी चाहिए, बट यहाँ तो बहुत ही ज़्यादा कैंपिंग हो रही है।
पता नहीं ये कौन सी दुनिया में घूम रहे हैं, बस गेम ही हिलाई जा रहे हैं। मुझे तो खुद चक्कर आ रहे हैं इनकी गेम देख के। तो ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये मैच अच्छा लगा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट मैच में।